به أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال تعالى وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا وقال أيضا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم كفى بالموت واعظا بزرگوں اور بھائیوں عزیز ساتھیوں نوجوان بچوں ہم اور آپ ایک ایسے موقع پر اکٹھے ہوئے ہیں ایک نوجوان اور صالح عالم دین کی وفات کے بعد پورے گاؤں میں غم ہے درد ہے دکھ ہے اسی نسبت سے ہمارا آنا ہوا ہے آپ کے علماء نے حفاظ نے درخواست کی کہ کچھ دیر بات کر لیجئے تو میں نے انکار نہیں کیا لیکن صحیح بات یہ ہے کہ بات کرنے کے لیے بھی آدمی کے دل و دماغ کا حاضر ہونا ضروری ہے مرحوم مولانا ہاشم صاحب آپ میں سے کسی کے بھائی ہوں گے کسی کے وہ بھتیجے ہوں گے کسی کے وہ لخت جگر ہوں گے ہمیں ان سے اگرچہ ایسا نسبی تعلق نہیں ہے لیکن میں مانتا ہوں کہ میرا اور ان کا ایک روحانی رشتہ ہے اور روحانی رشتہ کبھی نسبی تعلق اور نسبی رشتے سے مضبوط ہو جاتا ہے وہ ہمارے یہاں پڑھے ہوئے ہیں اور کئی سال انہوں نے ہمارے یہاں پڑھا ہے میں ان کی طالب علمی کی زندگی کو جانتا ہوں وہ بہت ہی شریف بچہ تھا مدرسے میں بچے پڑھتے ہیں شکایتیں آتی ہیں کچھ غلط حرکتیں ہوتی ہیں لیکن جہاں تک مجھے یاد ہے وہ بچہ بہت شریف تھا کبھی اس کی کوئی شکایت میرے پاس نہیں آئی حالانکہ جب وہ پڑھتے تھے اس وقت پورا مدرسے کا نظام میں ہی سنبھالتا تھا سارے بچوں کا رابطہ مجھ سے رہتا تھا لیکن اس کے باوجود میں نے اس کی کوئی شکایت نہیں سنی وہ ایک شریف بچہ تھا دیندار بچہ تھا اس لیے جتنا صدمہ آپ کو ہے میں اس کا وزن نہیں لگا سکتا کہ آپ کو کتنا غم ہے کتنا صدمہ ہے لیکن میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ جن عزیز اور رشتہ داروں کی وفات پر مجھے بہت صدمہ ہوتا ہے ان میں سے ایک ہی عزیز بچہ اور عزیز نوجوان لیکن میرے بھائیو ہم سب کو اس سے سبق لینا چاہیے نصیحت حاصل کرنی چاہیے یہ حادثہ یہ واقعہ صرف ان کے ساتھ نہیں تھوڑا بہت وقفے کے ساتھ ہم سب کے ساتھ یہ پیش آنے والا ہے فرق اتنا ہے وہ کم عمری میں چلے گئے اور جلدی چلے گئے ورنہ ہمیشہ رہنے والا ہم میں سے کوئی بھی نہیں ہے اور سب کو ایک نہ ایک دن اس دنیا سے رخصت ہونا ہے اور جانا ہے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کل نفس ذائقۃ الموت ہر جاندار کو
इंसान नहीं, हर जानदार, चाहे वो चरिंदा हो, परिंदा हो, दरिंदा हो, जिन्नात हो, फरिश्ते हों, ये सब जानदार हैं इंसान। अल्लाह ने ये फरमाया कि हर सांस लेने वाली चीज़, हर जानदार चीज़, जिन्नात, इंसान, फरिश्ते, चरिंदे, परिंदे, दरिंदे, ये सब इसमें हैं। अल्लाह फरमा रहे तमाम जानदार चीज़ों को मौत का मज़ा चखना ही है, उससे बच नहीं सकते। लिहाजा ये कोई अनहोनी चीज़ नहीं है, ये मेरे साथ भी पेश आएगा, आपके साथ भी पेश आएगा, कोई बचने वाला नहीं। दूसरी आयत में है वमा काना लिनफ्सिन अन तमूत इल्ला बिइज़्निल्लाह, किसी जानदार को ऐसा हक नहीं है कि वो अपने इख्तियार से मर जाए, हाँ मगर जो अल्लाह ने लिखा है, जिस वक्त लिखा है और जैसा लिखा है उस वक्त उसको जाना पड़ता है, इल्ला किताब मुअज्जला। फिर दोनों आयतों में आगे नतीजा सुनाया, पहले आयत जो मैंने पढ़ी वो भी और ये आयत भी, कि असल कामयाब वो शख्स है जो कल क़यामत में जहन्नम से बच जाए, दोज़ख से बच जाए और जन्नत में पहुंच जाए। फमन ज़ुहज़िहा अनिल नारी व उदखिरल जन्नत फ़क़द फ़ास, जो दोज़ख से बच गया और जन्नत में चला गया वो हकीकी कामयाबी को पहुंच गए। ये अल्लाह की बातें सुना रहा हूँ मैं, आपको तर्जमा कर रहा हूँ। अल्लाह ने यह भी इरशाद फरमाया अइनमा तकूनू युद्रिक्कुमुल मौत वलव कुंतुम फी बुरूजी मुशय्यदा, तुम जहाँ कहीं भी चले जाओ, मजबूत किलों में जाके महफूज हो जाओ, कोई ऐसा इंतज़ाम कर लो कि वहाँ कोई नुकसान पहुँचाने वाली चीज़ तुम तक ना पहुँचे, मजबूत दीवारें कायम कर लो, मजबूत सिस्टम बना लो कोई, लेकिन अल्लाह फरमा रहा मौत तुम्हें वहाँ भी आकर पकड़ कर रहेगी। अइनमा तकूनू, जहाँ कहीं भी तुम रहोगे, आसमान में रहो, ज़मीन में रहो, ज़मीन के नीचे चले जाओ, पहाड़ों में चले जाओ, मजबूत किला बनाकर दीवार महफूज हो जाओ, लेकिन मौत तुम्हें वहाँ भी पकड़ लेगी। वलव कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा, इस आयत के ज़ेल में जो मैंने अभी पढ़ी है मारिफुल कुरान में, मुफ्ती शफी साहब नवरल्लाह मरकदहु ने एक वाक़िया भी लिखा है। एक ग़ुलाम था किसी बस्ती में, खिदमत करता था, उसकी मालिका को, जो उसकी ज़िम्मेदार थी औरत, मालिका, आका, सैदा, उसको बच्चा पैदा हुआ, तो उसने कहा जाओ कहीं से आग लेकर आओ, सर्दी का ज़माना था, ताकि मैं सेक लूँ, आराम ले लूँ, जच्चा है वो, जाओ आग लेकर आओ। वो ग़ुलाम खादिम बाहर निकला, उसको कोई वली सिफत वहाँ मिल गया, कोई अल्लाह वाला मिल गया, इंसान की शक्ल में कोई फरिश्ता मिल गया। उसने पूछा कहाँ जा रहे, कहा कि आग लेने जा रहा हूँ, मेरी जो मालिका है, सैयदा है, उसके यहाँ बच्चा हुआ है, आग लेकर आ रहा हूँ। तो उस वली सिफत इंसान ने कहा कि याद रखो, ये जो बच्चा पैदा हुआ, वो लड़की थी जो पैदा होने वाली थी, ये जो लड़की पैदा हुई है, ये बड़ी होगी और बड़ी होकर 100 आदमियों से जिना करवाएगी। यूँ कहा। और नंबर दो, इसकी मौत मकड़ी से आएगी, मकड़ी छोटी सी चीज़ होती, उसकी वजह से इसकी मौत आएगी। वो कहकर गायब हो गया, आका जो ग़ुलाम था उसका दिमाग चकरा गया और शैतान ने उसको ये पट्टी पढ़ाई, क्यों ना मैं इस बच्ची को अभी ख़त्म कर दूं, ये बड़ी भी ना हो कि सो जिना करे, बड़ी भी ना हो कि उस वक्त ये मौत का मुंह देखे और मकड़ी से मरे, मैं अभी ख़त्म कर देता हूँ। तो एक बड़ी छुरी लेके, चाकू लेकर, छोटी सी बच्ची जो अभी पैदा हुई है उसका पेट काट दिया उसने, चाक कर दिए, ताकि ये बड़ी ना हो, सो जिना ना करवाए, और फिर अपनी जान बचाने के लिए भाग गए बस्ती छोड़कर, इसलिए कि उसको कौन छोड़ेगा। तो बच्ची का पेट चाक किया और गांव छोड़कर भाग गए, किसी और इलाके में जाकर रहने लगा, वहाँ कमाई उमाई करने शुरू कर दी, तिजारत कर दी, कारोबारी बन गया। और इधर पीछे बच्ची का इलाज करवाया, पेट की सिलाई करवाई, अल्लाह ने उसको सेहत दे दी, ज़िंदगी बच गई, जवान हो गई। जो अल्लाह ने लिखा उसको कौन मिटाएगा, बड़ी हो गई वो। उधर वो बहुत मालदार हो गया, जब मालदार हुआ तो उसको शौक़ हुआ कि शादी करूँ, जब पैसा आता है तो आदमी सोचता है ऐश के लिए, तो वो कारोबारी आदमी तलाश करते करते किसी रिश्ते की तलाश में फिर उसी बस्ती में आया।
तो लोगों ने बताया कि इस बस्ती में सबसे हसीन और ख़ूबसूरत अगर कोई लड़की है तो फलां है, वही जो पैदा हुई थी जिसका पेट काटा था। तो निशान मिलते मिलते वहाँ तक पहुँचा तो उसने देखा नहीं, उसका चेहरे को नहीं देखा, उसका पेट नहीं देखा, बस एक भाई कोई हसीन लड़की है, उसको क्या मालूम ये वही है, वो तो ये समझ रहा मर चुकी है, मिट्टी हो गई वो। उसने पैगाम निकाह दिया और उससे निकाह हो गया, शादी हो गई। जब रुख्सती हो गई मुलाकात के लिए गया तो उसने देखा कि उसका तो पेट यहाँ से चिरा हुआ और उस पर टांके लगने के निशानात हैं। उसने कहा ये किस चीज़ का निशान है, अपनी बीवी से पूछ रहा है ये किस चीज़ के निशानात। तो उसने अब पूरी कहानी सुनाई कि हमारे घर में एक मजदूर रहता था, ग़ुलाम रहता था, जब मैं पैदा हुई थी पता नहीं उसने क्यों मेरा पेट चाक कर दिया था और भाग गया था, लेकिन पीछे से मेरे घर वालों ने इलाज करवाया, अल्लाह ने मुझे ज़िंदगी दे दी, शिफा हो गई, फला हो गई। उसने कहानी सुनाई, पूरी कहानी सुनने के बाद उसने कहा अगर ये किस्सा सही है जो तू सुना रही है तो सुन, मैं ही वो ग़ुलाम हूँ जिसने तेरा पेट चाक किया था। और अब दो बात और सुन कि मुझसे एक वली ने यूँ कहा था कि ये लड़की बड़ी होकर 100 जिना करेगी, क्या तूने जिना करवाए, ताकि वो बात सच्ची झूठी कुछ तो पता चले। उसने कहा तो गिनती तो मुझे मालूम नहीं है, तादाद तो मुझे मालूम नहीं है, 100 हैं 200 हैं कितने हैं, लेकिन ये ज़रूर है कि ये गुनाह मुझसे हुआ है, जिना मैंने करवाए हैं, गुनाह मुझसे हुआ है, गिनती मालूम नहीं। अब उस शौहर ने कहा अगर ये बात सच्ची है कि तूने जिना किया, तू वही बच्ची है, तो अब दूसरी बात भी सुन कि तेरी मौत होगी तो एक मकड़ी की वजह से होगी, जब ये बात सच्ची हो गई तो अगली बात भी सच्ची होगी। अब वो औरत घबराई, डरने लगी कि नहीं मेरे लिए इंतज़ाम करो, फला करो। तो चूंकि पैसा वाला था तो शानदार महल उसने बनाया और पूरा इंतज़ाम उसने किया कि इसमें कोई कीड़ा कांटा, कोई मक्खी या कोई मकड़ी दाखिल ना हो, पूरा इंतज़ाम किया, शीशे का बनाया। लेकिन वक्त गुज़रता रहा, वक्त गुज़रने के साथ एक वाक्य पेश आया कि मियाँ बीवी दोनों लेटे हुए थे ऐसे, तो ऊपर मकड़ी चलती हुई नज़र आई। औरत ने कहा ये वो मकड़ी है जिससे तू मुझे डराता है कि तेरी मौत होगी तो मकड़ी से होगी, और तूने उसकी हिफाजत के लिए इतना शानदार ये किला बनाया, मकान बनाया, कहीं से घुसे नहीं, देखो ये मकड़ी आ गई, लेकिन इससे तू मुझे डराता है, इसका तो मैं अभी काम कर देती हूँ। औरत कह रही, झाड़ू ली और उस मकड़ी को गिराया, वो नीचे गिरी और पाँव के अंगूठे से उसको मसल दिया, बस यही गलती कर दी, पाँव के अंगूठे से उसको मसलना था और मकड़ी का जहर पाँव में चढ़ना शुरू हो गया, कोई ज़ख़म रहा होगा, कोई चोट लगी हुई पहले से, उसमें से वो जहर चढ़ा और बिल आखिर उसी की वजह से उसकी मौत भी हो गई। इस आयत के ज़ेल में यही वाक्य हजरत ने लिखा है कि चाहे तुम मजबूत किलों में चले जाओ, ठोस इमारतों में चले जाओ, मौत तुम्हें वहाँ आकर भी पकड़ेगी, जिस तरह मुकद्दर है उस तरह आकर रहेगी। तो मेरे भाइयों, इन आयात की रोशनी में ये तो तयशुदा बात है कि हर जानदार को, और जानदार में से हम भी हैं, आप भी हैं, हर एक को एक न एक दिन दुनिया से रुखसत होना है, जाना है। नबी ने इरशाद फरमाया कफा बिल मौती वाइज़न, इंसान की नसीहत के लिए मौत ही काफ़ी है, मौत ही काफ़ी है। तो अब हमें करना क्या है, इस दुनिया में हम जिस काम के लिए आए हैं उस काम को पहचानना है, क्यों आए हैं, और हमारी उम्र, हमारा वक्त, हमारी सलाहियत उस काम की तैयारी पर लगनी चाहिए। होता क्या है, असल मकसद को हम भूल जाते हैं और दूसरे मकसद पर हम लग जाते हैं। किसी ने ओहदों को मकसद बना लिया, किसी ने माल पैसे को मकसद बना लिया, किसी ने शोहरत को मकसद बना लिया, किसी ने खाने पीने को मकसद बना लिया, ये कोई चीज़ मकसद नहीं है हमारा। हमारा और आपका दुनिया में आने का मकसद है अल्लाह की इबादत। उमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, सब पढ़ते हैं, कहते हैं, सुनते हैं कि अल्लाह फरमा रहे हमने जिन्नातों और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। और इबादत का मतलब होता है अल्लाह की इताअत करना, अल्लाह की मानना, ये इताअत, ये दीन, ये इबादत। अब हम सबको अपना जायज़ा लेना है कि हम कहाँ तक इस मकसद को पूरा कर रहे हैं, कहाँ तक अल्लाह की मान रहे हैं, कितनी हमसे अल्लाह की इताअत हो रही है, फरमाबरदारी हो रही है। सर से लेकर पांव तक इंसान के बदन के जाहिर, ऐसे अंदर दोनों तरफ, जाहिर में भी और बातिन में भी अल्लाह के बेशुमार अहकाम हैं, पाबंदियां हैं,
सर से लेकर पांव तक उन पाबंदियों को पूरा करने वाला वो कामिल दीनदार है। सर के जो बाल हैं इनके ताल्लुक से भी अल्लाह का हुक्म है, कान ये आँख जो हैं इनके ताल्लुक से भी अल्लाह का हुक्म है, कान इनके ताल्लुक से भी अल्लाह का फरमान मौजूद है, ज़बान उनके ताल्लुक से भी अल्लाह की तरफ से कुछ पाबंदियाँ हैं, कुछ हुक्म हैं। फिर नीचे उतरेंगे पेट, इसका ताल्लुक से भी अल्लाह की तरफ से कुछ हुक्म है, शर्मगाह उसके ताल्लुक से भी अल्लाह की कुछ पाबंदियाँ हैं, पाँव उनके ताल्लुक से भी अहकाम हैं। इन तमाम हुक्मों को पूरा करने वाला सही माने में दीनदार है और सही माने में आखरत की तैयारी करने वाला है। लेकिन आजकल के जो नौजवान हैं, बल्कि अधेड़ उम्र तक जो पहुँच रहे हैं, यहीं से देखना शुरू करो, यहीं से फेल होना शुरू होता है। नंबर एक, अंदर की बात नहीं कर रहा हूँ अभी, तो अंदर तो दिमाग है, फिर दिल है, अंदर कलेजा है, उसकी बात करूँगा तो बात लंबी होगी, मैंने 15 मिनट का वादा किया है। सबसे पहले आप सर के बालों को देखो, ये बाल जो इंसान के सर पर उगते हैं, ये बाल, इनकी तरफ भी अल्लाह की कुछ पाबंदियाँ हैं, कुछ अहकाम हैं। हदीस में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई है उन लोगों पर जो सर के बालों को छोटा और बड़ा कटवाते हैं, हमवार और बराबर नहीं कटवाते बल्कि छोटा बड़ा कटवाते हैं, उन पर अल्लाह की लानत। आज के नौजवानों को देखो, तरह तरह की कटिंग शुरू हो गई है, यहाँ से कटवा रखे बारीक से, यहाँ से कटवा लिए और यहाँ बड़ी बड़ी जुल्फ़ रख रखी हैं, किसी ने यहाँ से छोटा करवा लिए, पीछे बड़े बड़े कर रखे हैं। इन सर के बालों को अगर कोई आदमी छोटा बड़ा कटवाए, एक जैसा ना कटवाए, ये हराम है, लानती काम है, अल्लाह के रसूल की बद्दुआ है उस पर। और जिस पर अल्लाह के रसूल की बद्दुआ आ जाए, वो कैसे कामयाब हो सकता है, उसकी आखरत कैसे बन सकती है, बल्कि उसकी दुनिया का सुकून कैसे उसको नसीब हो सकता है। अल्लाह के रसूल उसको लानत दे रहा है, अल्लाह के रसूल उसको बद्दुआ दे रहा है। सर के बाल रखना मना नहीं है, सर के बाल कटवाना मना नहीं है, लेकिन तरीक़ा है उसका। हमारे हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सर के बाल रखे हैं वो तीन तरह के हैं। अगर आपको रखना शौक़ है, पूरा कीजिए, खूब रखिए, कोई पाबंदी नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर के बाल रखते थे, बड़े बड़े रखते थे, लेकिन वो चारों तरफ से बराबर होते थे, और जब आप उनको कंघा करते तो पीछे मुड़ कर वो बाल कभी तो कान की लौ तक आ जाते थे, इतने बड़े बड़े रखे हैं कि कान की लौ तक आ गए। कभी हुजूर अलैहिस्सलाम के बाल और बड़े हुए तो कान की लौ से नीचे और कंधे से ऊपर तक, बीच गुद्दी तक, यूँ समझ लो। कभी ऐसा हुआ बाल कटाने का मौका नहीं आया और वो बाल बढ़ते बढ़ते इतने बढ़ गए कि कंधों तक भी लग जाते थे, इतने बड़े बड़े बाल भी आपने रखे हैं। आपने इन दावत और तबलीग के साथियों को जो नए नए चिल्ला लगा के आते हैं उनको देखा होगा, वो बड़े बाल रखते हैं, या नए नए मौलाना बन के आते हैं उनको देखा होगा, वो बड़े बाल रखते हैं। लेकिन तरीका उसका ये है कि चारों तरफ से वो बाल बड़े हों और कंघी कर कर वो कान की लौ तक पहुंच जाएं। इनको कहते हैं वफरा, अरबी ज़बान में वफरा, वफरा बाल हुजूर ने रखे हैं। फिर कान की लौ से नीचे गुद्दी से ऊपर, इनको लिम्मा कहते हैं, लिम्मा, हुजूर ने लिम्मा भी रखे हैं, वफरा लिम्मा। और कभी बढ़ गए हैं तो कंधों तक भी लग जाते थे, उनको जुम्मा कहा जाता है, जी मीम हा। तो ये तीन किस्म के बाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखे हैं। इस्लाम आपको मना नहीं करता है बाल रखने से, रखो, शौक़ पूरा करो, लेकिन सुन्नत के मुताबिक बाल रखोगे तो सवाब भी मिलेगा, आपको शौक़ भी पूरा हो जाएगा। मुझे तो सिर्फ ये समझाना है कि सर पर शुरुआत यहाँ से नाफरमानी से होती है। हम अपने छोटे छोटे बच्चों के बाल उल्टे सुलटे कटवाते हैं, नाई के पास ले जाते हैं, वो छोटा काटता है, बड़ा काटता है, और अलग अलग डिज़ाइन आई हुई है, ये सब लानती काम है। फिर थोड़ा सा नीचे उतरो, जो 50 साल के हैं, यहाँ आ जाओ, ये रहा, यहाँ भी इस मजलिस में भी कितने साथी बैठे हुए हैं जिनकी दाढ़ी कटी हुई है, ये अल्लाह का नाफरमान है। मैंने कहा जाहिर में लेकर अंगूठे तक सब अल्लाह के अहकाम के पाबंद हैं, तो दाढ़ी के ताल्लुक से याद रखना, ऐसा एक ही गुनाह है जिसकी वजह से आदमी 24 घंटा गुनहगार लिखा जाता है। आदमी अगर चोरी करता है तो 10 मिनट लगती है, 15 मिनट लगती है चोरी करने में, तो फरिश्ते उसको 10 मिनट का गुनहगार लिखते हैं। अगर खुदा न खास्ता, अल्लाह हिफाजत फरमाए, कोई आदमी जिना करता है तो आधा पौना घंटा जिना में, 10 मिनट जिना में लगाता है, तो 10 मिनट का वो गुनहगार है। शराब पी ली किसी आदमी ने, 2 घंटे में नशे में पड़ा रहा, 3 घंटा नशा रहा, तो 3 घंटे का गुनहगार है। लेकिन ये दाढ़ी काटने वाला
24 घंटे का सोते भी जागते भी नमाज पढ़ते हुए भी हज करते हुए भी तवाफ करते हुए भी गुनहगार ही लिखा जा रहा है, इसलिए कि गुनाह बाकी है। जिना किया 10 मिनट फारिग हुआ, जिना का गुनाह ख़त्म हो गया। चोरी की 15 मिनट लगी तो जिना गुनाह ख़त्म हो गया, वो 15 मिनट का गुनहगार अल्लाह के रजिस्टर में लिखा गया। लेकिन दाढ़ी कटाने वाला जब तक उसकी दाढ़ी एक मुट्ठी ना हो जाए, जितना शरीयत में आया उतना ना हो जाए, उस वक्त तक वो गुनहगार ही है। अब आपका जिगर की बात है कि अपने आप को 24 घंटा आप गुनहगार लिखवा रहे हैं, सजदे में पड़े हुए तो भी आप गुनहगार लिखे जा रहे हैं, दाढ़ी को कटा हुआ गुनहगार। अगर खुदा न खास्ता इसी हाल में मौत आई तो सुनो दूसरी बात, अगर खुदा न खास्ता इसी हाल में मौत आई तो याद रखना इसी दाढ़ी कटे हुए होने की हालत में तुम अल्लाह के सामने हाजिर होगे। यह हदीस कह रही है कमा तमूतून तुबअसून, जिस हाल में तुम्हें मौत आएगी उसी हाल में तुम्हें अल्लाह के सामने पेश किया जाएगा। यह हदीस है। एक सहाबी का इंतकाल हुआ अहराम बांधकर, अहराम हज में जाते हैं तो एक चादर बांधते हैं नीचे, एक ओढ़ते हैं ऊपर। वो ऊँट पर बैठा हुआ था, किसी वजह से वो ऊँट से गिरा और ऊँट का पांव उसकी गर्दन पर पड़ा, गर्दन टूट गई, इंतकाल हो गया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कफ़न देने का तरीक़ा सहाबा को सिखाया, ऐसे ऐसे कफ़न देना, इसको खुशबू मत लगाना, इसको यूँ मत करना, इसलिए वो अहराम में। और फरमाया कल क़यामत में जब ये उठेगा तो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक पढ़ता हुआ आएगा। क्यों? तलबिया पढ़ते हुए उसको मौत आई है तो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, हाजी पढ़ते हैं इसको। तो वो जो आदमी इस हाल में गया था इसी हाल में उठकर अल्लाह के पास आएगा, ये हुदूर ने फरमाया। इसी हदीस की रोशनी में मुहद्दिसीन लिखते हैं, और वह हदीस जो मैंने पहले सुनाई कमा तमूतून तुबअसून, जिस हाल में मरोगे उस हाल में उठाए जाओगे। खुदा न खास्ता अगर बग़ैर दाढ़ी के मरे हो, दाढ़ी कटवा कर मरे हो, तो अल्लाह के दरबार में बग़ैर दाढ़ी के ही पेश किए जाओगे। अब अल्लाह तुमसे ये पूछेगा क्या तुम्हें मेरे नबी की शक्ल पसंद नहीं थी? कितनी ख़तरनाक बात है, क्या तुम्हें मेरे नबी की शक्ल पसंद नहीं थी? क्या जवाब हमारे पास, सब नहीं पसंद थी? यूँ ही कहोगे? अगर यूँ कहोगे तो तुम्हारी बात ही नहीं सुनी जाएगी, पकड़ के जहन्नम में डाल दिया जाए, काफिर हो। और अगर तुम ये कहोगे नहीं जी अल्लाह आपके नबी की सूरत तो बड़ी प्यारी थी, हमें तो बहुत पसंद थी, फिर दाढ़ी रखी क्यों नहीं? जवाब क्या है? याद रखना हमारे हुलिया को, हमारे जाहिर को नबी के जाहिर से मिलाया जाएगा। जिसकी शक्ल नबी जैसी चलो आगे, जिसकी नबी शक्ल जैसी आगे बढ़ो, जिसकी शक्ल नबी जैसी नहीं दूर हटाओ, दूर हटाओ, मैं इनको देखना नहीं चाहता। ये क़यामत में होने वाला है। तुम रस्म रस्मी देखा देखी दुनिया कटवा रही, इसलिए तुमने दाढ़ी कटवाई, क्या हो गया है तुम लोग? ये कबीरा गुनाह है, छोटा नहीं बड़ा गुनाह है, और हमारे जहन्नम में जाने के लिए एक ही बड़ा गुनाह काफ़ी है। ये नबी ने इरशाद फरमाया, मैं नहीं कह रहा हूँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआद इब्ने जबल को 10 नसीहतें फरमाई। टाइम तो है नहीं, 10 सुनाता मैं आपको, टाइम नहीं है। उसमें आखिर में फरमाया इय्याका वल मअसिया فَإِنَّ بِالْمَعْصِيَةِ حَلَّ سَخَطُ اللَّهِ، اے معاذ اللہ کی نافرمانی کرنے سے بچنا، اس لیے کہ گناہ کرنے سے، بڑا گناہ کرنے سے اللہ کی ناراضگی اترتی ہے۔ تو یہ وہ لوگ ہیں، قرآن بھی پڑھ رہے ہیں، نماز بھی پڑھ رہے ہیں، سجدے میں بھی ہیں، عمرے میں بھی گئے، حج میں بھی ہیں، لیکن اللہ کے رجسٹر میں گنہگار ہی لکھے جا رہے ہیں۔ تو میں کیا سمجھا رہا ہوں آپ کو کہ جس مقصد کے لیے ہم آئے ہیں وہ ہے عبادت، اللہ کو ماننا، اور اللہ کو ماننا یہ ہے کہ سر سے لے کر پاؤں تک جو کچھ اللہ کے حکم ہیں ان سب کو پورا کرنا، یہ اللہ کو ماننا ہے۔ یوں تو اللہ ہے، بڑا قادر ہے، طاقت والا ہے، وہی کھلاتا ہے، وہی پلاتا ہے، ان باتوں کو تو کافر بھی مانتا ہے، ان باتوں کو تو کافر بھی مانتا ہے، آج کا کافر بھی مانتا ہے، بھائی اوپر والا کرتا ہے جو کچھ کرتا ہے، آج کا کافر بھی کہتا ہے۔ اور جس وقت قرآن اترا تھا محمد الرسول اللہ پر مکے میں، اور 365 بت خانہ کعبہ میں رکھے ہوئے تھے، دیوی دیوتاؤں کو پوچھتے تھے، ان کافروں کے بارے میں بھی اللہ نے کہا کہ یہ بھی مجھ کو مانتے ہیں۔ وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرِ لَيَقُولُنَّ اللَّهِ، اے محمد اگر آپ ان سے پوچھیں کہ آسمانوں کو کس نے بنایا، زمین کو کس نے بنایا، ان سے پوچھو کہ سورج اور چاند کو ڈیوٹی پر کام پر کس نے لگایا، وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ
और अगर आप इनसे पूछेंगे कि आसमान से पानी कौन बरसाता है, अगर आप इनसे पूछेंगे कि ज़मीन से फसल कौन उगाता है, लयकूलुन्नल्लाह, तो ये ज़रूर कहेंगे कि ये सब काम अल्लाह करता है। वो कुफार, वो मुशरिकीन जो कुरान के दुश्मन, मोहम्मद के दुश्मन, इस्लाम के दुश्मन, इतना तो वो भी मानता है कि जो कुछ है वो अल्लाह करता है। तो अगर आप और हम इतना मानते हैं कि अल्लाह करता है तो क्या कौन सी बड़ी बात है, काफिर भी मानता है। असल बात तो यहाँ आएगी कि अल्लाह की कौन कौन मानता है, यहीं से बंटवारा शुरू होता है हमें और काफिरों में, हमें और काफिरों में फ़र्क यहीं से शुरू होता है। अल्लाह को हमने भी माना, अल्लाह को काफिरों ने भी माना, अल्लाह की कौन मानता है, जो अल्लाह की मानता है वो सिरात मुस्तकीम पर है, जो अल्लाह की ना माने वो काफिरों पर है। अल्लाह ने कहा मैं एक हूँ, मेरे साथ कोई नहीं है, मुसलमानों का मान लिया सीधे रास्ते पर, काफिरों का हमारे दिमाग में ये बात नहीं आती कि एक ही खुदा सारा जहाँ चला ले, वो अलग रास्ते पड़ गए। अल्लाह ने कहा मोहम्मद मेरे रसूल हैं, आखिरी हैं, मुसलमानों का मानते हैं, कादियानी उनका नहीं, मोहम्मद के बाद भी दूसरा रसूल आता है, दूसरे डगर पर चले गए। कहाँ से फ़र्क हो रहा है, अल्लाह को मानने से नहीं, अल्लाह को तो सब मान रहे हैं, अल्लाह की मानने से फ़र्क शुरू होता है। अल्लाह ने कहा नमाज़ पढ़ा करो, मुसलमान ने कहा पढ़ते हैं, काफिर ने कहा नमाज़ क्या चीज़ होती है, हम तो नहीं पढ़ते, बाज़ मुसलमानों ने कहा हम भी नहीं आते नमाज में, फ़र्क पड़ गए। नबी ने इरशाद फरमाया मन तरक सलात मुतअम्मिदन फ़कद कफर, जो जानबूझ कर नमाज छोड़ दे, और हर कोई छोड़ने वाला जानबूझ कर ही छोड़ता है, कोई बगैर थोड़ी छोड़ता है, जानबूझ कर, खूब पता है अजान हो रही है, वक्त हो गया है, मुअज्जिन बुला रहा है, जानबूझ कर छोड़ रहा है। तो नबी ने इरशाद फरमाया जो जानबूझ कर नमाज छोड़ दे वो काफिर है, यानी वो दूसरे रास्ते पर चला गया है, मुसलमान इस रास्ते पर जन्नत वाले पे। वअन्न हाज़ा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिऊ, अल्लाह खुद कह रहा है ये मेरा मोहम्मद का जो रास्ता है यही सीधा रास्ता है, उसी की पैरवी करो, उसी पर चलो। तो मोटा सा खुलासा सिर्फ इतना याद रखो, जो अल्लाह को माने और अल्लाह की भी माने वो कामयाब है, वो पक्का मुसलमान है, वो साहिब ईमान है। वरना अल्लाह को मानने की बात तो सारे काफिर भी मानते हैं, मुशरिक भी मानते हैं, सारे धर्म वाले मानते हैं कि अल्लाह है सब मानते हैं, अल्लाह की मानने से बात बनेगा। तो सर के बारे में मिसाल दी मैंने, चेहरे के बारे में मिसाल दी, तो पहले मैं जब बढ़ूँगा आगे कि जो यहाँ बैठे हुए साथी जिनकी दाढ़ी आज तक नाकी से कटी हुई है, पहले वो वादा करें कि इंशाअल्लाह मौल साहब आज के बाद हम अपनी दाढ़ी नहीं कटवाएंगे, पूरी करेंगे, सुन्नत के मुताबिक करेंगे। हाथ उठाओ जिनकी दाढ़ियाँ कटी हुई हैं, जिनको हैं वो क्यों दोबारा कटवा के रखोगे क्या, जिनकी हैं वो तो हैं, जिनको नहीं है, जो आज तक ये गुनाह कर रहे थे उनको बेचारों को पता नहीं था, देखा देखी एक बात चल रही थी, कोई बड़ा जुर्म नहीं था, हो गया हो गया, लेकिन जानने के बावजूद फिर उस गुनाह पर जमा रहना अब ख़तरा हो जाएगा ईमान का, ये भी याद रखना। जब तक कोई बात मालूमात में नहीं और लायानी में बेखबरी में कोई गुनाह हो रहा है तो अल्लाह माफ़ भी कर देता है, दरगुजर भी कर देता है, लेकिन जब बात मालूम हो गई और मालूम हो गया इतना संगीन गुनाह है फिर उस पर जमा रहे तो अब कुफ्र का अंदेशा है, अब डर लगता है ईमान निकल जाने का। आज तक ये बात नहीं सुनी, आज सुन ली तो सब अहद करो कि इंशाअल्लाह आज के बाद हम दाढ़ी नहीं कटवाएंगे, अल्लाह करे कि मैं दोबारा फिर कभी आऊँ और किसी खुशी के मौके पर आऊँ, इस तरह गमी के मौके पर नहीं, किसी खुशी के मौके पर आऊँ तो मुझे लगे कि यहाँ बाऊपुर में माशाल्लाह सब की दाढ़ियाँ सुन्नत के मुताबिक। क्या ये बात मुमकिन नहीं है, क्या ये बात मुमकिन नहीं है? है, दिल पर लेने की बात है। अगर तुम्हारी बीवियाँ तुमको मना करती हो दाढ़ी मत रखा तो मुझे कहो, मैं तुम्हारी औरतों से बात करूँ, उनका भी एक इज्तिमा करूँ, उनको भी समझाऊँ। लेकिन मैं मानता हूँ हमारी मेवात की औरतें ऐसी नहीं हैं, बल्कि वो दो कदम तुमसे दीन में आगे हैं। अगर माहौल अच्छा मिल जाए, तरबियत हो जाए, तालीम हो जाए तो तुमसे ज़्यादा मजबूत हैं वो दीन में। तो मुझे नहीं लगता कि तुम्हारी बीवियाँ तुम्हें मना करती होंगी, और अगर मना भी करती हैं तो आप समझाइए, और अगर मना भी करें तो आप उनके पाबंद नहीं हैं, आप अल्लाह के हुक्म के पाबंद हैं, रसूल की सुन्नत के पाबंद हैं। तो सर की पाबंदी, सर के बाल बिल्कुल शरीयत के मुताबिक, दाढ़ी शरीयत के मुताबिक, आँखों की हिफाजत, अल्लाह का बदनजरी नहीं करोगे, बदनजरी नहीं करोगे, किसी की बहन बेटी को नहीं ताकोगे, ये हुक्म है। लेकिन सारा मुसलमान इधर नमाज़ पढ़ रहा है मस्जिद में, मस्जिद से बाहर निकलेगा अब सब निगाह ताक ताक के देगा, वो कौन की जा रही है, कौन की है, फलाना की है, कबीरा गुनाह कर रहे हो। ज़िनल आईनी अन नज़र, हुज़ूर ने फरमाया आँखें भी जिना करती हैं, आँखें भी जिना करती हैं, और आँखों का जिना बदनजरी करना है।
किसी गैर महरम औरत को देखना है। और एक उसूल याद रखो, एक उसूल याद रखो हमेशा के लिए, अगर तुम किसी की बेटी को, किसी की बहन को, किसी की माँ को बुरी नज़र से देखोगे तो खुदा की कसम कोई न कोई तुम्हारी बेटी और बहन को और माँ को बुरी नज़र से देखेगा ही, पक्की बात, हो ही नहीं सकता, ये अल्लाह का कानून। अब अगर तुम अपनी बेटी की इज़्ज़त बचाना चाहते हो, अपनी माँ की इज़्ज़त बचाना चाहते हो, अपनी बहन की इज़्ज़त बचाना चाहते हो, तो दूसरों की बहन बेटियों को मत ताको, अपनी हिफाजत कर लो। और अगर दूसरों को झांक रहे हो तो अल्लाह की कसम तुम्हारे घर में ज़रूर गुनाह होकर रहेगा, ज़रूर होकर रहेगा, बदनज़रियाँ होंगी तुम्हारे घर में, तुम्हारी बेटियों को भी ताकेंगे लोग। ये अल्लाह कहता, मैं नहीं कह रहा हूँ, ये अल्लाह का कानून है। वलन तजिद अली सुन्नतिल्लाह तब्दीला, अल्लाह के कानून में कोई तब्दीली नहीं पाओगे, निज़ाम उसका पुख्ता बहुत है, जो उसूल बना दिया उसी के मुताबिक काम चलता है। तो अल्लाह ने यह निज़ाम बनाया है, अगर तुम दूसरों की बच्चियों को गलत नज़र से देखोगे तो तुम्हारी बच्चियां महफूज नहीं रह पाएंगी, उनको दूसरा कोई गलत नज़र से देखेगा। अलखबीसात लिलखबीसीन वलखबीसून लिलखबीसात वत्तय्यिबात लित्तय्यिबीन वत्तय्यिबून लित्तय्यिबात, यही मतलब है उसका, कुरान की बात है ये। इसलिए अपने घर को महफूज रखना चाहते हो, अपनी बीवी की इज़्ज़त बचाना चाहते हो, बेटी की इज़्ज़त बचाना चाहते हो, बहन की इज़्ज़त बचाना चाहते हो, माँ की इज़्ज़त बचाना चाहते हो, दूसरी बेटी बहन भाइयों के साथ ऐसे ही रहो, शराफत से रहो, बदनज़री मत करो, तुम्हारे घर में कोई बदनज़री नहीं करे। कान का मसला आता है, गीबतें सुनते हैं, गाना सुनते हैं, गालियाँ सुनते हैं, सब गुनाह है, इस पर भी पाबंदी है। ज़बान का मसला आता है, ये सबसे अहम चीज़ है, ज़बान सबसे अहम चीज़ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर इरशाद फरमाया, इन अक्सर खताया बनी आदम फी लिसानी ही, इंसान के ज़्यादातर गुनाह उसकी ज़बान में है, ज़्यादातर गुनाह। सुइला रसूलुल्लाह अन अक्सरी मा युदखिलुन्नास नारा, हदीस लंबी है, उसका आधा टुकड़ा पढ़ रहा हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, ज़्यादातर लोग जहन्नम में क्यों जाएंगे, किस गुनाह की वजह से जाएंगे, किस गुनाह की वजह से जाएंगे? फरमाया, अलफमु वल फरज, अलफमु वल फरज, नंबर एक मुंह यानी ज़बान की बेहतियाती की वजह से, नंबर दो शर्मगाह की वजह से, यानी जिना करेंगे, शहवत की बातों को पूरा करेंगे, गलत तरीके से अपनी चाहते पूरी करेंगे, एक तो उस वजह से और ज़बान का गलत इस्तेमाल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक आदमी ने पूछा, अल्लाह के नबी आखरत में नजात कैसे मिलेगी, छुटकारा कैसे मिलेगा, जहन्नम से हम कैसे बचेंगे? तो आपने तीन बातें इरशाद फरमाई, तीनों का मौका नहीं है, उसमें से एक चीज़ ये फरमाई, सबसे पहले अमसिक अलैका लिसानक, अपनी ज़बान को रोक कर रखना। ज़बान से झूठ बोला जाता है, ज़बान से गीबत की जाती है, ज़बान से चुगली की जाती है, ज़बान से गलत शहादतें दी जाती हैं, झूठी गवाहियाँ दी जाती हैं, ज़बान से किसी को चिड़ा भी दिया जाता है, ज़बान से हराम खाया जाता है। इसलिए हुज़ूर फरमा रहे, अमसिक अलैका लिसानक, अपनी ज़बान को रोक कर रखना। तो अगर इस तरह गिनवाऊँगा तो बहुत लंबी तफसील हो जाएगी, मेरा तो आधा 15-20 मिनट का ही है, तो मैं बात को समेटूँ कि ये जो हादसा हुआ है, एक आलिम दीन नौजवान बच्चा रुखसत हो गया है, हम सब के दिलों से उसका ताल्लुक़ भी है, ये कोई नया वाक़िया नहीं है, ये हम सब के साथ पेश आने वाला है। लेकिन मुबारक हैं वो लोग, खुशकिस्मत हैं वो लोग, जब दुनिया से जाते हैं तो लोग उनको दुआएँ दें, लोग उनको अच्छे नाम से याद करें, लोग उनके हक़ में दुआएं करें, ऐसा बंदा मुबारकबाद के काबिल होता है, वो अल्लाह के यहाँ भी काबिल तारीफ़ ही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं, एक जनाजा सामने से गया तो जो करीब में लोग बैठे हुए थे उन्होंने तारीफ़ की, ऐ अल्लाह के नबी बहुत अच्छा आदमी था, बड़ा शरीफ था, बड़ा यूँ था, तारीफ़ की लोगों ने। तो हुज़ूर ने नहीं पूछा भाई क्यों अच्छा था, क्या करता था, कोई तफसील नहीं पूछी, बल्कि फरमाया वजबत वजबत, इसके लिए जन्नत वाजिब हो गई, इसके लिए जन्नत वाजिब हो गई, यूँ फरमाया। फिर उसी दिन या अगले दिन दूसरा जनाजा जा रहा था तो बैठने वाले लोगों में से किसी ने कह दिया, बड़ा ख़राब था जी, बड़ा हरामी था, यूँ था यूँ था। खुद ने फरमाया वजबत, इसके लिए दोज़ख वाजिब हो गई, इसके लिए दोज़ख वाजिब हो गई, यूँ फरमाया। फिर अगला जुमला फरमाया, अंतुम शुहदा उल्लाही फिल अर्द
तुम ज़मीन पर अल्लाह के गवाह हो, यानी ज़बान खल्क रा नक़ार खुदा समझो। यानी अगर लोग किसी की भलाई से तस्किरा करें, भलाई से तारीफ़ करें, तो समझो कि ये बंदा अल्लाह के यहाँ भी काबिल तारीफ़ है, उस पर अल्लाह की रहमतें होंगी। और अगर लोग उससे नफ़रत करें, लोग उसकी बुराई करें, तो समझो कि ये बंदा अल्लाह के यहाँ भी बुरा है। इंसानों के दिलों में, इंसानों की ज़बान पर अगर किसी की तारीफ़ चल पड़े, सब कहें बहुत अच्छा है भाई, माशाल्लाह बहुत अच्छा है, दीनदार है, दीनदार, समझो अल्लाह के यहाँ भी वो काबिल तारीफ़ है, अल्लाह के यहाँ भी कामयाब हो रहा है, पास हो रहा है। और अगर लोग उसको चाहे सामने ना कहें लेकिन बुराई करते हों पीछे से, तो समझो कि अल्लाह के यहाँ वो बंदा बुरा है। एक और हदीस कुदसी आपको सुनाऊं। एक बंदे का इंतकाल हुआ, फरिश्ते उसके रूह को लेकर गए। अब दोनों किस्म के फरिश्तों का आपस में झगड़ा, जो जहन्नम में ले जाने वाले फरिश्ते हैं वो अपनी तरफ खींच रहे हैं उस रूह को, जो जन्नत में ले जाने वाले हैं वो अपनी तरफ खींच रहे हैं कि नहीं ये तो गुनहगार था, पापी था, जानी था, शराबी था, कबाबी था, इसको तो हम जहन्नम में ले जाएंगे, वो उधर खींच रहे हैं। और दूसरे जो लोग हैं फरिश्ते हैं जन्नत में ले जाने वाले, वो उधर ले जाना चाह रहे हैं। मुकदमा अल्लाह के दरबार में, उधर के फरिश्ते पहुँच गए, इधर के फरिश्ते पहुँच गए, कह अल्लाह ये तो गुनहगार था, हम उसको वहाँ ले जाना चाह रहे हैं। वो कह रहे हैं साहब हम तो इसको जन्नत में ले जाना चाह रहे हैं। तो अल्लाह ने जो फैसला फरमाया उसको सुनो, और वही हमारे लिए सबक है। क्या फरमाया? मैं जानता हूँ कि ये बंदा गुनहगार है, अल्लाह तो आलिमुल ग़ैब है, मैं जानता हूँ कि ये बंदा गुनहगार है, कोई गुनाह इसने नहीं छोड़ा है, इसी वजह से मेरे ये फरिश्ते जहन्नम वाले इसको खींच कर उधर ले जाना चाहते हैं, मैं जानता हूँ। लेकिन ए जन्नत में ले जाने वाले फरिश्तों, मेरे जानने के बावजूद कि ये गुनहगार है, ख़ताकार है, मुजरिम है, तुम इसको जन्नत की तरफ ले जाओ, मेरे जानने के बावजूद ले जाओ उधर। क्यों अल्लाह? इसलिए कि जब ये मरा तो इसके बाद के जो लोग हैं महल्ले के, घर के, बस्ती के, वो सब इसकी तारीफ़ कर रहे हैं। तो लोगों की तारीफ़ को इसके हक़ में कबूल करो, चाहे इसने ज़िंदगी गुनाह के साथ गुजारी थी, लेकिन तुम उसकी तारीफ़ को कबूल करो। यानी लोग अगर तारीफ़ करने लग जाएं तो वो गोया खुदा का फ़ैसला है। और ऐसा होता है बसा अवकात, कोई बंदा बहुत बेनमाजी सा, शराबी, कबाबी, गुनहगार है, लेकिन उसमें हमदर्दी बहुत है सबकी, सबके काम आता है, सबकी खिदमत करता है, दौड़ दौड़ के सबके काम करता है, बेवाओं का खिदमत में करता है। अगर ऐसा बंदा मर जाता है तो सब लोग तारीफ़ ही करेंगे, या बड़ा अच्छा आदमी भाई, सबके काम आ करो भाई, बेवान की बड़ी खिदमत करा करो भाई, गरीब अन्य बड़े संभाल करो, सभी तारीफ़ करेंगे। तो अल्लाह फरमाता है कि ज़मीन पर अगर मेरे बंदे इसकी तारीफ़ कर रहे हैं तो ले जाओ इसको, जहाँ इसकी तारीफ़ हो रही है उधर ही ले जाओ। तो मैं ये सुनाकर आपको अर्ज़ कर रहा हूँ कि हमारे ये नौजवान बच्चा जो दुनिया से गया है, इसके साथी भी, इसके असातिज़ा भी, सब इसकी तारीफ़ कर रहे हैं, आप भी तारीफ़ कर रहे हो। मैंने अभी तो आपको नहीं सुना है ना आपका, लेकिन आपका चेहरा और आपका ये मजमा बता रहा है कि आपको भी गम है, आपको भी वो बच्चा अच्छा लगता था, आपको भी प्यार था। तो जिस मरने वाले के साथ इतने लोगों की मोहब्बतें हों, इतने लोग उसकी तारीफ़ करते हों, तो ये शहादत और ज़मानत है इस बात की कि इंशाअल्लाह वो अल्लाह के यहाँ भी आराम में है, इंशाअल्लाह वो जन्नती है। जिसके जनाजे में काफ़ी सारे उलमा भी आए थे, मुझे सुनाया किसी ने, इरादा तो मेरा भी था लेकिन कल का मेरा एक प्रोग्राम था, मैं नहीं आ सका, मैंने कल ही वादा कर लिया था कि इंशाअल्लाह मैं अगले दिन पहुँचूँगा, उसी वादे के तहत मैं आया हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा, एक जनाजा सामने से गया, फरमाया मुस्तरीहुन औ मुस्तराहुम मिन, मुस्तरीहुन औ मुस्तराहुम मिन, या तो ये खुद राहत पाने वाला है या फिर इससे दूसरों को राहत मिल रही होगी। लोगों ने पूछा क्या मतलब है अल्लाह के नबी? फरमाया अगर ये दीनदार था, नेक था, तो दुनिया के गमों से, उलझनों से, परेशानियों से छुटकारा पाकर आराम की जगह पहुँच गया है। और अगर ये बदबख्त था, गुनहगार था, फासिक और फाजिर था, तो अल्लाह की दूसरी मखलूक इससे तंग थी दुनिया में, मर गया तो अल्लाह की मखलूक को राहत मिल गई। मुस्तरीहुन औ मुस्तराहुन, जो मरता है या तो अपने लिए राहत पाता है या दूसरों को राहत छोड़कर चला जाता है। बहुत से कांटे रहते हैं लोगों के दिमाग में, कांटा है वो जालिम किस्म का, हर कोई उनसे परेशान है, मर जाता है तो लोग क्या कहते हैं, अरे कांटों से निकल गए, बढ़िया मर गए सुनो, तो वो लानती शख्स है। और जिसके लिए लोग तारीफ़ करें, जिसके लिए दुआएं करें, लोग अच्छे नाम से याद करें, तो भरपूर उम्मीद है कि इंशाअल्लाह वो जन्नती है। इन्हीं आयात और अहादीस की रोशनी में मेरा दिल शहादत देता है, ये नौजवान आलिम दीन इंशाअल्लाह जन्नती है। अल्लाह उसकी कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए,
उनके दराजात को बुलंद फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा बिहमदिक व तबारक اسمك व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लम। इलाहा आलमीन, हम सब खताकार हैं, कसूरवार हैं, इकरारी मुजरिम हैं, बच्चे भी गुनहगार हैं, जवान भी खताकार हैं, बूढ़े भी खताकार हैं, उलमा हुफाज ने भी गुनाह किए हैं। मुलाए करीम, ये गुनहगारों का एक छोटा सा मजमा है जो बग़ैर किसी प्रोग्राम के सिर्फ तेरे नाम की निस्बत पर कि अल्लाह रसूल की बात होगी, कुरान की बात होगी, मोहब्बत में इकट्ठे हो गए हैं। ऐ अल्लाह, जब हम मस्जिद में आए थे, कोई शराबी था, कोई कबाबी था, कोई जानी था, कोई चोर था, न जाने क्या क्या जुर्म की निस्बत हमारे साथ लगी हुई थी। ऐ अल्लाह, अपने फजल से अब जब हम लौट कर जाएं, तो हम सबको दूध का धुला हुआ बना, हम सबको ऐ अल्लाह अपना वली बना दीजिए, हमें आपका ताल्लुक नसीब फरमा दीजिए, हम सबके छोटे और बड़े गुनाहों से दरगुजर फरमा दीजिए, आइंदा के लिए हर किस्म के गुनाहों से हमारी हिफाजत फरमा। या अल्लाह, ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा गफलत में, गुनाहों में गुजर गया है, अब हम अपनी मौत के बहुत करीब पहुंच चुके हैं, न जाने कब बुलावा आ जाएगा, न जाने कब ये पानी का बुलबुला टूट जाएगा। ज़िंदगी के अक्सर दिन हमारे पूरे हो गए हैं, कोई 50 साल का है, कोई 55 का है, कोई 60 का है, मौत के बहुत करीब हैं मौलाए करीम, और हमारी गफलत गुनाहों की आदत ख़त्म होने का नाम नहीं लेती। मौलाए करीम, अपनी रहमत से हम सबको गुनाहों से बचा लीजिए, आपकी इताअत और आपकी फरमाबरदारी हमारे लिए आसान फरमा दीजिए, आपका ताल्लुक और आपकी मोहब्बत अता फरमा दीजिए। ऐ अल्लाह, जैसे हम अपने बच्चों से मोहब्बत करते हैं, ऐ अल्लाह जैसे हम अपने पोतों से, नवासों से मोहब्बत करते हैं, जैसे हम अपनी बीवी से मोहब्बत करते हैं, माँ बाप से मोहब्बत करते हैं, ऐ अल्लाह उससे कहीं ज़्यादा आपकी मोहब्बत हमारे दिलों में पैदा फरमा दी। जब तक हम तेरा जिक्र न करें, जब तक तेरा नाम न लें, हमें सुकून न मिले, ऐसी बेकरारी हमें अता फरमा दीजिए। जिस बेकरारी में सब करार हैं, वो बेकरारी हमें अता फरमा दीजिए। जिस बेचैनी में सारी राहत है, वो बेचैनी हमें अता फरमा दीजिए। ऐ अल्लाह, हम सबको तेरे शुक्रगुजार बंदों में शामिल फरमा। ऐ अल्लाह, जितने हमारे मरहूमीन हैं, हमारे बाप दादा, माँ बाप और भाई बहन, जितने भी दुनिया से रुखसत हो गए, अल्लाह सब की मग़फ़िरत फरमा, सब की कब्रों को नूर से मुनव्वर फरमा, दराजात को बुलंद फरमा। और हमारे नौजवान बच्चे मौली हाशिम की कल वफ़ात हुई है, आपकी रहमत में वो पहुँच गए हैं, मौलाए करीम अपनी ख़ास रहमत से उनकी मग़फ़िरत फरमा, उनके दराजात को बेपनाह बुलंद फरमा, कब्र को नूर से मुनव्वर फरमा, उनकी तमाम मंजिलों को आसान फरमा। इस मजमे में उनके असातिज़ा भी हैं, इस मजमे में उनके साथी भी मौजूद हैं, इस मजमे में उनके ताल्लुक़ रिश्तेदार वाले भी मौजूद हैं। ऐ अल्लाह, इन सब की आहों को कबूल फरमा लीजिए, उनके साथ आसानी का मामला फरमा। ऐ अल्लाह, उनके साथ आसानी का मामला फरमा, जन्नतुल फिरदौस में उन्हें मकाम अता फरमा। ऐ अल्लाह, आप उनके बच्चों का सहारा बन जाइए, आप उनकी बेवा के लिए सहारा बन जाइए। ऐ अल्लाह, जाने वाला चला गया, असल मसला तो बच्चों का है, उसकी बीवी का है। ऐ अल्लाह, आप उन सब के मददगार बन जाइए, उनके मुईन और मददगार हो जाइए, उनके हालात को बेहतर फरमा दीजिए। ऐ अल्लाह, उनके घर वालों को सब्र अता फरमा दीजिए, हिम्मत अता फरमा दीजिए। मौलाए करीम, हम सबको भी अपनी अपनी मौत से पहले तैयारी की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, जो बीमार हैं उनको सेहत अता फरमा, जो मकरूज़ हैं उनके कर्ज़ों की अदायगी की सूरत पैदा फरमा, हलाल और पाकीज़ा रोज़ी अता फरमा, हराम से हम सब की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह, पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान हैं, सब के लिए अल्लाह खैर के फ़ैसले फरमा, सबकी मुश्किलात और परेशानियों को दूर फरमा, राहत और सुकून वाली ज़िंदगी अता फरमा। ऐ अल्लाह, बेमौका ये मजलिस हो गई है, मौलाए करीम इसमें जो कुछ कहा गया है, सुना गया है, उसको कबूल फरमा, और इस बयान को ऐ अल्लाह, इस बात को हमारी ज़िंदगी में तब्दीली लाने का ज़रिया फरमा, हमारी नजात का सामान फरमा। ऐ अल्लाह, जितने भी गुनहगार हैं, ऐ अल्लाह सबको गुनाहों से महफूज फरमा, जिन भाइयों ने अल्लाह
दाढ़ी रखने का वादा किया है अल्लाह, उनके लिए दाढ़ी रखना आसान फरमा। ऐ अल्लाह तमाम जुर्मों से हमारी हिफाजत फरमा। जब तक ज़िंदा रहें तेरी इताअत और फरमाबरदारी के साथ ज़िंदगी अता फरमा। जब वक्त आखिर आए तो हम सब के लिए हुस्न खात्मा मुकद्दर फरमा, सुए खात्मा से हमारी हिफाजत फरमा, अपनी रहमत से हमारी दुआओं को कबूल फरमा। सल्लल्लाहु ताला अला खैरी खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व असहाबी अजमईन बिरहमतिका या अरहमर रहीम।